खर्राटे बिल्कुल भी नॉर्मल नहीं है। जो भी लोग ये सोचते हैं कि खर्राटे नॉर्मल हैं, तो आज मैं उनको साफ साफ क्लियरली बोलना चाहूँगा कि खर्राटे एक बीमारी का लक्षण होते हैं। जब भी ये शुरू होते हैं उससे हमारा वज़न बढ़ने लगता है और उससे हमारे नाक और छाती तक के रास्ते में सांस का रास्ता छोटा होने लगता है और उससे हमें एक बीमारी होती है, उसको बोलते हैं स्लीप एपनिया, जो कि हमारा स्पाउस, वाइफ या हस्बैंड बहुत आराम से उसको देख पाते हैं कि रात को सोते सोते इंसान का सांस रुकता है, वो एक लंबा सांस भरते हैं। तो जो भी लोग खर्राटे लेते हैं वो खर्राटों को नॉर्मल मत लीजिए। धन्यवाद।